Hello everyone, welcome back to my channel FitFly. In today's video, we're gonna talk about how to crack a cabin crew interview. Today, we're gonna discuss every single point, some basic point that will help you to crack the cabin crew interview. Don't forget to watch this video till the end. I will describe one by one all steps to crack a cabin crew interview. Just watch the video till the end. The first important point is that do a research about the airline and their requirement. जब भी आप इंटरव्यू के लिए जाएं किसी एयरलाइन के लिए, तो आप उस एयरलाइन के बारे में सारी चीज़ें पढ़ के जाएं। वो कब इस्टेब्लिश हुई थी, उसका ओनर कौन है, उनकी फ्लीट साइज कितनी है, उनकी रिक्वायरमेंट क्या है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि आप उसकी रिक्वायरमेंट देखें। जैसे हाइट की क्राइटेरिया होती है, सबकी एयरलाइंस की लगभग अलग अलग होती है। कुछ सेंटीमीटर्स का हाइट में फ़र्क होता है। देयर BMI रेशियो भी लगभग सबका सेम होता है, लेकिन कुछ रिक्वायरमेंट ऐसी होती है, जैसे परसेंटेज रिक्वायरमेंट होती है। जैसे विस्तारा कहती है कि 60% प्लस उनकी रिक्वायरमेंट होती है। सबकी अलग अलग क्राइटेरिया होते हैं। तो आप बेटर है कि आप उसकी हिस्ट्री पढ़ो, ओनर कौन है, फ्लीट साइज क्या है। कब जब भी आप इंटरव्यू में जाओगे, इंटरव्यू आपसे पूछ सकता है हु इज़ द ओनर ऑफ द कंपनी, ये कंपनी कौन ओन करता है। आप जब भी किसी एयरलाइन में ज्वाइन करना चाहते हो, आप उसकी पूरी हिस्ट्री जानोगे तो आपके लिए बेटर रहेगा। अगर आप जॉब सेलेक्ट भी हो जाते हो, तब भी आपको जानना होगा उस कंपनी के बारे में। तो बेटर है कि आप भी जब भी जाएँ, गूगल पे, विकीपीडिया पे सर्च करें उस एयरलाइंस के बारे में, सारी चीज़ें क्लियर करें और पढ़ के जाएं उस एयरलाइंस के जस्ट बारे में। एवरीथिंग उस एयरलाइन के बारे में आप पढ़ें। द सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज ट्राई टू रीच 20 to 30 मिनट्स प्रायर। जब भी आप इंटरव्यू देने जाएँ, मान लीजिए आपको इंटरव्यू का टाइमिंग दे रखा है 9 o'clock कि 9 o'clock आपको जाना है, तो आप 8:30 चले जाओ, 8:15 चले जाओ। ये नहीं कि आप लेट जा रहे हो, क्योंकि जब भी आप इंटरव्यू देने जाओगे 9 o'clock आपका टाइमिंग है, मान लो आप 9 o'clock आपकी टाइमिंग, आप 9 o'clock के बाद जा रहे हो, तो इंटरव्यू जब भी होता है मेनली कोई हॉल में होता है, या फिर ऐसे होता है बैंकेट हॉल में होता है, किसी होटल के, अगर जहाँ भी होते हैं। तो आप जब इंटर करोगे तो इंटरव्यू स्टार्ट हो चुका होता है ऑलरेडी। जब आप इंटर करोगे तो HR देखेगा, इंटरव्यूअर देखेगा कि ये बंदा कौन है जो अभी इस टाइम लेट आ रहा है। वो देखेगा जो बंदा अभी पंक्चुअल नहीं है अपने टाइम से, तो बाद में अगर जॉब लगने के बाद वो क्या टाइम देगा कंपनी को। वो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो आप जब भी जाओ अपने टाइम से पहले जाओ। 9 o'clock है तो आप 8:15 जाओ। जो भी आपको टाइम दे उससे 1 घंटे पहले जाओ आप, तो आपके लिए बेटर रहेगा। मिनिमम 20 to 30 मिनट्स तो पहले आप जाओ, क्योंकि जब भी इंटरव्यू होता है, जो सिलेक्शन प्रोसेस होता है एयरलाइंस का, किसी भी इंटरव्यू का, जो स्टार्टिंग के रेशियोज होते हैं, जैसे स्टार्टिंग में 20 to 30 बच्चों का उन्होंने लिया इंटरव्यू, 20 to 30 स्टूडेंट्स का लिया उन्होंने, तो उनकी प्रायोरिटी, उनका HR का जो मूड होता है उस टाइम फ्रेश होते हैं वो, तो उनके जस्ट माइंड में एवरीथिंग जो जाता है वो क्लियर जाता है। तो बेटर ये है कि आप पहले जाओ, जाके आगे बैठो, वो बेटर रहता है। यानी कि आप पीछे गए, फ़ोन यूज़ कर रहे हो, एवरीथिंग सब सारी चीज़ों पे वो नज़र रखते हैं, कौन क्या कर रहा है। हम सोचते हैं वो नहीं देख रहे, नहीं, वो आपकी हर चीज़ पे नज़र रखते हैं। तो बेटर है कि आप उनकी नज़र में ना आओ। इंटरव्यू से पहले आप आगे बैठ सकते हो। जस्ट आप टाइम से पहुँचो, टाइम से पहले पहुँचो, टाइम से लेट नहीं पहुँचो, वो आपके लिए प्रॉब्लम हो सकता है आगे चल के। थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट, आप रिज्यूम बनाओ। जो आपका रिज्यूम होगा, जब भी आप इंटरव्यू में जाओगे तो आपको रिज्यूम कैरी करना होगा। आप रिज्यूम एक फाइल बैग में करो, ठीक है। बेटर रहेगा आपके लिए एक फाइल बैग खरीद लो। लेदर बैग्स भी आते हैं, फाइल्स बैग आते हैं, आप वो खरीद लो, बेटर रहेगा। लोग क्या करते हैं, रिज्यूम प्रिंट कराया, फोल्ड किया, लेके चले गए, क्योंकि ऐसे आप बिहेव नहीं कर रहे हो, वेल मैनर्ड, डिसिप्लिन नहीं हो आप एक फ़ाइल खरीदो, उसमें रिज्यूम डालो और ले जाओ। अपने एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी ले सकते हो, फोटो कॉपीज़ ले जाओ। कभी भी किसी चीज़ का ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स कैरी करो मत, क्योंकि क्या पता मिसयूज़ हो जाए, वो क्या पता भूल जाए, कहीं खो जाए। तो आप जब भी ले जाओ अपने डॉक्यूमेंट्स की जेरोक्स कॉपी ले जाओ। कोई वहाँ पे ओरिजिनल आपका नहीं मांगेगा उस टाइम पे, आप जेरोक्स कॉपी ले जाओ। जब आप सेलेक्ट हो जाते हो, तब जब डॉक्यूमेंटेशन होता है, जब वेरिफिकेशन होता है आपके डॉक्यूमेंट्स का, तब जाके आपकी सारी डॉक्यूमेंट्स देखी जाती है, ओरिजिनल आप तब मांगी जाती है। तो आप बेटर है कि एक फ़ाइल ले जाओ, उसे फोल्ड करके लो, क्योंकि आप रिज्यूम सबमिट करते हो HR को। आप अपना रिज्यूम उन्हें शो करोगे, सर मेरा रिज्यूम है, वो आपसे मांगे, आपसे कलेक्ट करें, तो देखेंगे आप मुड़े हुए ले गए रिज्यूम गए हो, लेके गए हो, तो क्या मैनर रहेगा, क्या डिसिप्लिन रहेगा। तो बेटर है कि आप फाइल बैग में ले जाएं, ठीक है। और रिज्यूम आपका ज़्यादा लेंदी नहीं होना चाहिए, 1 से 2 पेज, मैक्सिमम 1 to 2 पेज होना चाहिए। अगर आप एक्सपीरियंस हो तो आप उसमें एक्सपीरियंस दिखा सकते। प्रोसेस होता है रिज्यूम का, आप देख सकते हो ऑनलाइन काफ़ी बनते हैं रिज्यूम का, आप बनवा सकते हो किसी कैफ़े वगैरह में जाके, खुद भी बना सकते हैं, आजकल सब लोग खुद बनाते हैं। तो उसमें ज़्यादा लेंदी नहीं करना है, 1 से 2 पेज से ज़्यादा का नहीं करना है। उसमें आप परसेंटेज वगैरह सब मेंशन कर सकते हो, 1 से 2 पेज काफ़ी होते हैं,
इससे फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट इज ग्रूमिंग। जब भी आप इंटरव्यू में जाओगे, फॉर बॉयज़ मैं सबसे पहले बात करता हूँ बॉयज़ के लिए। जब भी आप बॉयज़ इंटरव्यू में जाए तो फॉर्मल वेयर करके जाए, गर्ल्स या बॉयज़ दोनों फॉर्मल वेयर करके जाए। फॉर्मल अटायर, आप जीन्स में नहीं जा सकते। गर्ल्स के लिए गर्ल्स अलग ड्रेस पहन के नहीं जा सकते, फैंसी ड्रेसेस कंपटीशन नहीं हो रहा वहाँ पे, फैंसी ड्रेस पहन के नहीं जा सकते। आप नॉर्मल फॉर्मल्स पहन के जाओ। बॉयज़ के लिए मैं बताता हूँ, वो क्लीन सेफ जाए, मेरी शक्ल पे ना जाएँ अभी, क्लीन सेफ जाएँ जब भी जाएँ। बॉयज़ क्लीन सेफ डिमांड होती है एयरलाइंस की। अब जब भी इंडिया में जितनी भी एयरलाइंस हैं उनकी क्लीन सेफ ही डिमांड है। उनकी ग्रूमिंग उनकी इंस्ट्रक्शन है वो क्लीन सेफ है फॉर बॉयज़। गर्ल्स के लिए आप प्रॉपर मेकअप करके जाएं, ठीक है, प्रॉपर मेकअप करके जाएं। ये नहीं कि जो आपका बेस है, जो बेस कलर आप उसके हिसाब से आप प्राइमर और बेस अपना कलर कंसीलर लगाए जो भी जाए, अलग अलग अपने बेस कलर का टच अपने बिगाड़े, फैंसी ना दिखें, वहाँ फॉर्मल दिखें कि आप ऑफिस वाला लुक दें खुद के फेस पे। जब भी आप वॉच और शूज़ पहने तो आप कोशिश करें जैसे मेनली आप जो आपके वॉच और बेल्ट होता है उसका कलर मैच करें। अगर आप फॉर बॉयज़ में बता रहा हूँ, अगर आपने ब्लैक बेल्ट पहनी है तो आप डेफिनेटली ब्लैक शूज़ ही वेयर करो। अगर ब्राउन पहने तो ब्राउन ही रखो। अगर आप ब्लैक बेल्ट पहन रहे हो, ब्राउन शूज़ पहन, तो मैच नहीं करता। ये चीज़ें मायने रखती हैं जब भी आप इंटरव्यू देने जाओगे। तो आपके जो बाल होंगे वो छोटे छोटे होंगे। बॉयज़ बता रहा हूँ मैं, बॉयज़ के लिए बता रहा हूँ। काफ़ी कर्ली कर्ली मान लो आप कि ज़्यादा उसमें स्पाइक्स नहीं होने चाहिए। मतलब एक फॉर्मल लुक में आपको जाना, आप समझ रहे हो, फॉर्मल लुक में आपको जाना है। एज ए ऑफिस बॉय जाना है कि आप ऑफिस में काम करते हो, आपको ऑफिस में सेलेक्ट होना है, आपको एयरलाइंस में सेलेक्ट होना है, तो आपको फॉर्मल दिखना है, जेंटलमैन दिखना है आपको। फॉर बॉयज़ में बता रहा हूँ, आपको बी अ जेंटलमैन लाइक देयर, कि आप इससे पहले कहीं इससे अच्छा दिखते ही नहीं थे। आपको बस जस्ट यू हैव टू बी लाइक अ फॉर्मल जेंटलमैन। फिफ्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट इज कम्युनिकेशन स्किल, योर फ्लुएंसी इन इंग्लिश। जब भी आप जाओगे इंटरव्यू में, अगर आपसे इंटरव्यूअर हिंदी में सवाल पूछता है तो आप हिंदी में जवाब दोगे। अगर इंग्लिश में, मेनली इंडियन एयरलाइन जब भी इंटरव्यू लेते हैं तो इंग्लिश में पूछते हैं, मे भी कभी कभी हिंदी में पूछते हैं, तो आप उसका जवाब हिंदी में दोगे। ये नहीं कि इंटरव्यू हिंदी में पूछा है तो आप इंग्लिश में बोलो, नहीं। आप उनकी रिस्पेक्टर को हिंदी में बोल रहा है तो आप हिंदी में ही दोगे जवाब उनका। इंग्लिश मेनली इंग्लिश ही होता है, मैं आपको जस्ट बता रहा हूँ एज एक्सपीरियंस, मैं आपको बता रहा हूँ। तो इंग्लिश आप दोगे। इंग्लिश में आपकी जो फ्लुएंसी होगी ना स्पोकन इंग्लिश की, वो काफ़ी क्लियर होनी चाहिए, लाउड होनी चाहिए, काफ़ी लाउड नहीं, इतना कि ऑडिबल हो वो। जब भी आपसे आप कुछ वो क्वेश्चन पूछें तो आप ऑडिबल हो, आपकी आवाज़ उन तक जाए, आप क्लियर रहो, आपकी वॉइस क्लियर होनी चाहिए, फ्लुएंसी होनी चाहिए आपकी इंग्लिश में। और ग्रामेटिकल मिस्टेक्स आप कोशिश करो कि ना हो, बेटर है कि आपकी ग्रामेटिकल मिस्टेक्स ना हो, ठीक है। तो अपनी कम्युनिकेशन स्किल पे ध्यान दें। कम्युनिकेशन स्किल बेटर होनी चाहिए फॉर अ क्रू इन इंडिया, फॉर अ क्रू इन वर्ल्ड, एवरीथिंग। इंग्लिश एंड हिंदी दो लैंग्वेज है, आपको मस्ट आना चाहिए ही, ठीक है। ये कम्युनिकेशन स्किल पे अपना फोकस करें। अगर आपका वीक है तो न्यूज़पेपर्स पढ़ें, मूवीज़ देखें, इंग्लिश मूवीज़ देखें सबटाइटल्स के साथ, तो बेटर रहेगा। आपकी न्यूज़पेपर्स पढ़ें, तो आप जो भी चीज़ करोगे आप इंग्लिश में कोशिश करें उसको पढ़ने की, तो आपकी इंग्लिश इंप्रूव होगी। अब बात करते हैं वो बेसिक क्वेश्चंस क्या पूछते हैं इंटरव्यू में। जब भी आप जाओगे तो जो मेनली बेसिक क्वेश्चन वो पूछते हैं वो होता है इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, आप अपने बारे में बताएं। जब भी आप पूछोगे, जब भी आप वो आपसे पूछते हैं, सबसे पहला अगर सवाल होता है एयरलाइंस का, किसी भी इंटरव्यू में आप जाते हो तो यही पूछते हैं, इंट्रोड्यूस अबाउट योरसेल्फ, आप अपने बारे में बताओ। तो आप उस जब भी आप पूछते हो वो आपके बारे में पूछते हैं, जस्ट अपने बारे में बताओ, अपना अपना नेम बताओ, आप कहाँ से बिलोंग करते हो वो बताओ, आपकी हायर स्टडीज़ बताओ, जो अगर आप एक्सपीरियंस्ड हो कहीं वर्किंग हो तो वो बताओ, आपकी हॉबीज़ बताओ। ज़्यादा लेंदी नहीं रखना, 40 सेकेंड्स टू 1 मिनट तक का आपका कम से कम एक अबाउट योर सेल्फ होना चाहिए, इंट्रोडक्शन होना चाहिए। क्योंकि जो फर्स्ट राउंड होता है अधिकतर एयरलाइंस का वो इंट्रोडक्शन राउंड होता है, ठीक है। उसमें जो आपका इम्पैक्ट होता है वो बेटर होना चाहिए, तब आप सेकेंड राउंड के लिए सेलेक्ट होगे, ठीक है। इसलिए आपका जो इंट्रोडक्शन होगा अबाउट योर सेल्फ होगा वो 40 सेकेंड टू 1 मिनट तक एक मिनिमम बना लो। आप उसे रट्टा नहीं मारो, याद नहीं करो, अपने बारे में बताना, रट के नहीं जाना, कैजुअल रहो, याद कर लो, आपकी मर्जी है, कैजुअल रहना है उसमें। आप अपने बारे में बताओ तो आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस इंग्लिश ग्रामेटिकल मिस्टेक्स उतने ना हो तो बेटर है, ठीक है। तो अपने इंट्रोड्यूस अबाउट योर सेल्फ ये मेनली वो पूछते हैं। राउंड्स होते हैं काफ़ी, राउंड अलग अलग राउंड्स होते हैं अलग अलग एयरलाइंस के, किसी के 3 राउंड होते हैं, किसी के 4 राउंड होते हैं, किसी के रिटन पेपर्स भी होते हैं, किसी राउंड में ग्रुप डिस्कशन भी होते हैं, जीडी होते हैं। कोई टॉपिक दे दिया ग्रुप डिस्कशन में, टॉपिक बहुत सारे टॉपिक मिलते हैं, मोनेटाइजेशन मिलते थे पहले, बहुत सारे टॉपिक हैं।
तो आपको डिस्कस करना होता है। उस डिस्कशन में आपको लड़ना नहीं होता है, आपको अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखना होता है। वो बस देखते हैं, फ्लुएंसी इंग्लिश में देखते हैं कि बंदा शर्मा तो नहीं रहा, बंदा अपना पॉइंट रख सकता है। ग्रुप है होता है 10 का, उसमें आप 5 का होता है, 10 का होता है, आप बंदा पॉइंट रख रहा है अपना, बोल सकता है किसी के बीच, शर्माता नहीं है। इट्स लाइक वो सारी फ्लुएंसी ऑफ इंग्लिश, वो सारी चीज़ें चेक करते हैं वो में। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपकी बॉडी लैंग्वेज। जब भी आप इंटरव्यू देने जाओगे, आप इंटर करोगे, आपका मेनली वो नेम कॉल करते हैं। वो जब एचआर आपका सारे काफ़ी लोगों का जब रिज्यूम ले लेता है, सीवी ले लेता है, वो 1 बाय 1 नेम कॉल करके ही बुलाते हैं। अगर बुलाते हैं तो आपकी वो वॉकिंग देखते हैं, आप कैसे वॉक कर रहे हो। वो उनकी हर चीज़ पे नज़र होती है। अलग अलग चीज़ों के लिए इंटरव्यूअर बैठे होते हैं, वो हर चीज़ पे नज़र रखते हैं। आपकी वॉकिंग वो देखते हैं कि बंदा कैसे चल रहा है, बॉडी पोस्चर क्या है, वो सारी चीज़ें मायने रखती है। क्योंकि आप एयरलाइन को रिप्रेजेंट करोगे जब भी आप सेलेक्ट होगे तो आप मैनर्ड वे में होने चाहिए। एवरीथिंग आपका बॉडी पोस्चर सही होना चाहिए। आप इंटरव्यू देने जा रहे हो, जब भी आप उनसे मिलो, आप नॉर्मली भी उनसे मीट करके तो आप उन्हें ग्रीट कर सकते हो, गुड मॉर्निंग सर, गुड इवनिंग सर, गुड आफ्टरनून सर। जब भी आप मिल रहे हो टाइमिंग के अनुसार, आप इंटरव्यू देने बैठो, सबसे पहले आप गुड मॉर्निंग कह सकते हो उन्होंने, जस्ट ग्रीट देम। एंड द लास्ट एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, यू हैव टू बी कॉन्फिडेंट, हैव अ कॉन्फिडेंस इन योर सेल्फ। ओके, आपको कॉन्फिडेंट होना होगा, नर्वस नहीं होना। आप जब भी इंटरव्यू में जाओगे, कितने लोगों को देखा है मैंने, आज मैं एक्सपीरियंस बता रहा हूँ आपको, जब भी मैं इंटरव्यू में जाता, कितने लोगों को देखा है मैंने, इंटरव्यूअर आपसे क्वेश्चन पूछता है, ठीक है, बंदा कोई ऐसे कर रहा है, किसी के पैर हिल रहे हैं, कोई क्वेश्चन पूछ रहा है तो इधर उधर देख रहा है, तो वो सारी चीज़ें आपकी नर्वसनेस दिखाती हैं इंटरव्यू के सामने। इंटरव्यू देख रही है, इतना बंदा नर्वस क्यों है, बार बार आप इधर उधर देख रहे हो, आपसे वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं, आप जवाब नहीं दे रहे हो, आप इधर उधर चेक कर रहे हो, आपको आता हुआ भी आंसर आप भूल जाते हो, आपकी आवाज़ हकलाने लगती है, आप प्रॉपर बोल नहीं पाते हो सारी चीज़। आपको नर्वस नहीं रहना, आपको बस दिल खुश होकर रहना है वहाँ पे कि आप उसको जानते हो, आपको स्माइल करते रहना है। क्योंकि आप एयरलाइन में जब भी सिलेक्ट होगे तो आपके फेस पे हमेशा स्माइल होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि आप हज़ारों लाखों लोगों से मिलोगे तो उनको बस स्माइल करते, आपको सारी चीज़ें स्माइल करके करनी है। आपके फेस पे हमेशा स्माइल होना चाहिए। इंटरव्यू भी देने जाओ तो स्माइल करते रहो, ठीक है। आप नॉर्मल प्लीजेंट स्माइल रखो अपने फेस पे। इंटरव्यूअर पूछे, आप उसका आई कांटेक्ट करो, आप जवाब दो उनका। नर्वसनेस अपनी मत दिखाओ, कोई हाथ ही ना करो, अपने हाथ पैर सेक ना करो, लेग, ठीक है। तो आप क्लियर रहो, आप कॉन्फिडेंट रहो, अपने खुद पे भरोसा रखो, जस्ट बिलीव इन योर सेल्फ, ठीक है। खुद पे भरोसा कि नहीं, मैं कर सकता हूँ, मैं कर सकता हूँ, मैं क्यों नहीं कर सकता, मैं कर लूँगा, मैं निकाल लूँगा इंटरव्यू। अब जस्ट कॉन्फिडेंट रहो, ठीक है, खुद पे भरोसा रखो, ठीक है। जस्ट नर्वसनेस वहाँ नहीं दिखानी, क्योंकि ये सारी चीज़ें कब बुरा इम्पैक्ट पड़ सकता है आपके इंटरव्यू पे। थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग माई दिस वीडियो। आप जब भी जाएँ इंटरव्यू के लिए, फ्रेश माइंड से जाएँ, फ्रेश होके जाएँ, पहले जाएँ। मैंने सारी चीज़ें मेंशन कर रखी है, मैं डिस्क्रिप्शन में भी मेंशन कर दूंगा सारी चीज़ें, जो मैंने बेसिक टिप्स बताएं इंटरव्यू क्रैक करने के लिए कैबिन क्रू के। ये सारी चीज़ें होता है, ये प्रोसेस होता है, ठीक है। मैंने सारी चीज़ें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, ताकि प्रॉब्लम जो भी आपकी क्वेरीज हैं आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मैं नेक्स्ट वीडियो के लिए जब भी बनाता हूँ तो पोल करता हूँ अपने पेज पे। मैं आपको अपना पेज फिर से बता देता हूँ, एविएशन _WALE_, ये मेरा पेज है। आप वहाँ पे भी क्वेरीज करते हो, मैं सबका रिप्लाई करता हूँ। नाउ वी आर फैमिली ऑफ 25K फॉलोअर्स ऑन माई इंस्टाग्राम पेज, थैंक यू ऑल। आप वहाँ पे भी क्वेरी अपनी कर सकते हो। आप इसमें यहाँ पे भी कमेंट सेक्शन में अपने क्वेश्चन पूछ सकते हो, मैं रिप्लाई करूँगा आपका। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट, शेयर। जो भी इस वीडियो को नीड करता है आप उनसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो, जो कैबिन क्रू बनना चाहता है, ठीक है। जस्ट थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।